सवाल नंबर एक इंसान को बांटने का अर्थ क्या है जवाब लखीशु इंसान को बांटने का अर्थ है सभी मनुष्यों को समान दृष्टि से न देखना आज ऊंच नीच जाति पाति गोरा काला आदि भेद कर लोगों में अलगाव की भावना पैदा कर दी गई है सभी मनुष्यों के रक्त में एक जैसी लालिमा तथा उनमें एक जैसी भावनाओं की अनदेखी कर केवल उनके बाहरी स्वरूप पर ध्यान दिया गया है इस प्रकार इंसान का बंटवारा किया गया है सवाल नंबर बे लोगों ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया है जवाब में लखीशु कुछ लोगों ने भगवान मंदिर में तो कुछ लोगों के भगवान मस्जिद में रहते हैं कुछ लोगों ने अपने भगवान के लिए गिरजाघर बनाए हैं एक ही भगवान को लोगों ने अलग अलग ढंग से देखा है वे उनकी अलग अलग तरीके से पूजा करते हैं इस तरह लोगों ने भगवान को बांट लिया है सवाल नंबर त्रन चट्टानों की प्यास कैसे बुझाई जा सकती है जवाब में लखीशु चट्टान का अर्थ है वे लोग जो भेदभावों के जुल्म सहते सहते पत्थर जैसे कठोर हो गए हैं हमें उन लोगों के साथ समानता का व्यवहार करना है उन्हें भी अपनत्व प्रदान करना है इस प्रकार प्यार का शीतल जल देकर चट्टानों की प्यास बुझाई जा सकती है प्रश्न नंबर बे इस काव्य को आरोह अवरोह के साथ गाइए तथा समूह गान कीजिए मत बांटो इंसान को ये कविता तुम्हारे तमारा वर्ग खंड में तमारा विद्यार्थी मित्रों साथे गावानी गा प्रश्न नंबर त्राम निम्नलिखित काव्य पंक्ति का भावार्थ बताइए। अभी राह तो शुरू ही है मंजिल बैठी दूर है उजियाला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है अपेली पंक्ति नो भावार्थ दुनिया में समानता की भावना फैलने की अभी तो शुरुआत हुई है समानता का भाव पूरी तरह फैलने में अभी देर है उसके लिए अभी बहुत प्रयत्न करने पड़ेंगे बिजली की रोशनी अभी केवल महलों धनी लोगों के घरों में ही है गरीबों के घर में अब भी दीपक ही जल रहे हैं। है बाद हमें अपने स्वाधीन प्रश्नों जो प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए एक कविता के अनुसार अब तक किन चीजों का बंटवारा हो चुका है जवाब में लखीशु कविता के अनुसार अब तक मंदिर मस्जिद और गिरजाघर आदि रूप में भगवान का बंटवारा हो चुका है इसी तरह भिन्न भिन्न देशों के रूप में धरती और सागर भी बांट लिए गए हैं। सवाल नंबर बे किसकी मुस्कान को कोई रोंद नहीं पाएगा जवाब में सर्वत्र समानता का भाव फैलने पर लोगों में परस्पर अपनत्व की खुशी होगी तब कोई किसी पर जुल्म कर उसकी मुस्कान को रोंद नहीं पाएगा अर्थात नष्ट नहीं कर सकेगा तरण हरी भरी धरती को कौन सी परिस्थितियां रेगिस्तान में बदल सकती है जवाब मैं वर्षा के लगातार अभाव और भूकंप के तेज झटके धरती की हरियाली नष्ट कर सकते हैं प्रकृति के ये रूप धरती को रेगिस्तान में बदल सकते हैं। सवाल नंबर चार उजाले को बंदी बनाने का अर्थ क्या है जवाब में लखीशु उजालों को बंदी बनाने का अर्थ है उसे अपने अधिकार में रखना इसीलिए बिजली की रोशनी अभी धनवानों के घरों में ही दिखाई देती है गरीबों की झोंपड़ियों में नहीं पांच यह कविता हमें क्या संदेश देती है जवाब में मैं यह कविता विश्व के लोगों को सभी तरह के भेदभाव भूल मेल मिलाप से रहने की सीख देती है इस प्रकार यह हमें विश्व बंधुत्व का संदेश देती है प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए अहियाँ केला शब्द आपेला है આપેલા શબ્દોને આપણે શબ્દકોષના ક્રમમાં લખવાના છે તો લખી શકાય આંગન ઉદાસ ઉપર ઘાટી બંદી મંજિલ રેગિસ્તાન અને સાગર આ રીતે લખીશું ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ત્રણ આજ કે ઇસ આધુનિક પરિવેશ સંયુક્ત પરિવારો કી જગ એકલ પરિવારોને લેલી એકલ પરિવાર કે પક્ષ વિપક્ષ પર કક્ષા મેં ચર્ચા કીજીએ અહીંયા आधुनिक परिवेश में संयुक्त परिवार और एकल परिवार सामे सामी चर्चा करवानी है शिक्षक कहे थे, मैं यहाँ चर्चा रजू करी छे है तेरी जातीय चर्चा करी जवाब लखी सको छो शिक्षक कहे थे, आज संयुक्त परिवारों की जगह एकल परिवारों की हवा चल रही है सुभाष तुम इस बारे में क्या सोचते हो सुभाष कहे थे, गुरु जी समय के अनुसार जो परिवर्तन होते हैं वे अच्छे ही होते हैं आज संयुक्त परिवार बूढ़े व्यक्ति की तरह ही बुरे और अनुपयोगी हो गए हैं प्रशांत कहे गुरु जी संयुक्त परिवार बरगद के वृक्ष की तरह होते हैं उनका महत्व न समझने वाले ही उनका बराय करते हैं सूरज कहे गुरु जी हमारा परिवार एकल एक परिवार है पिताजी माँ दीदी और मैं बस ये चार जन ही हमारे परिवार के सदस्य हैं। घर में बड़ी शांति रहती है जब हम संयुक्त परिवार में थे तब रोज आपस में झगड़े होते थे पुरुष खर्च के बारे में और महिलाएं काम के बारे में झगड़ती थी हम शांति से पढ़ भी नहीं सकते थे इसलिए मैं तो एकल परिवार ही पसंद करता हूँ त्यारे कमल कहे छे गुरु जी मैं भी प्रशांत की बात का समर्थन करता हूँ जब मेरी माँ बीमार हो जाती है तब मुझे बहुत काम करना पड़ता है ब्रेड खाकर ही काम चलाना पड़ता है पिताजी शाम को आते हैं तब खिचड़ी बनती है यदि संयुक्त परिवार होता तो दादी या चाची के हाथ का एक बाप के नहीं देखना चाहिए बच्चों के चरित्र को बिगाड़ने में एकल परिवार जिम्मेदार है राजेश कह गुरुजी हमारे पड़ोस में संयुक्त परिवार है कोई बीमार होकर अस्पताल आता है तो बारी बारी से घर के सदस्य की उसकी देखभाल करते हैं ક્યાં એકલ પરિવાર મેં સંભવ હૈ શિક્ષક કહે છે હા તુમરી બાત ઠીક પરિવાર સુવિધા નહીં એકલ પરિવાર હૈ પ્રશ્ન નંબર ચાર અપૂર્ણ કાવ્ય કો પૂર્ણ કીજે અહિયાં એક કવિતાની પંક્તિ આપી લે છે તે અધૂરી છે તે આપણે પૂરી કરી લખવાની છે જવાબ લખી શકાય રાત હોને પર મેં બી નિકલતા सबको देता हूँ शीतलता मुझे देखकर सबके दिल बहलाते बच्चे मुझे पाने को मचलते सबको कहते हैं मुझको मामा हर बालक है मेरा भांजा यो तो मैं तारों का राजा अहिया चंद्रमा की बात कर अँ अपना पाठ त्रा प्रश्नों जवाब पूर्ण थे विद्यार्थी मित्रों धोरण आठ न હિન્દી વિષયના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપની ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠ હિન્દી સ્વાધ્યાય નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલી છે તથા જો તમારે તેની પીડીએફની જરૂર હોય તો તમે આપણી એપ્લિકેશન પરથી મેળવી શકો છો એપ્લિકેશનની લિંક પણ ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલી છે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપેલા વિડીયોની જો તમારે પીડીએફની જરૂર હોય તો તમે આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પરથી મેળવી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતા વિવિધ વિષય ખુલશે વિષય ઉપર ક્લિક કરતાં તેની અંદર આવતા પાઠ ખુલશે તેની અંદરથી તમે પાઠ્યપુસ્તક પણ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તેની અંદર આપેલા પાઠમાં ક્લિક કરતાં તમે પાઠની પીડીએફ સ્વાધ્યાયની પીડીએફ સ્વાધ્યાય પોથીની પીડીએફ પાઠના વિવિધ વિડિયોઝ સ્વાધ્યાયના વિડીયોઝ સ્વાધ્યયન પોથીના વિડીયોઝ બધું જોઈ શકો છો અને ડાઉનલોડ પણ માત્ર એક ક્લિકમાં કરી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપને સપોર્ટ કરજો ડાઉનલોડ કરજો